अस्सलाम वालेकुम पब्लिक। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग बहुत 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 अच्छे होंगे। और अभी आज मैं फिर से एक व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो वैसे तो हमेशा आपकी खिदमत में हाजिर हुआ करूँगा। आज हम एक फंक्शन पे जा रहे हैं, हमारे कॉलेज में है फंक्शन और वो है बॉन फायर। तो हमने सोचा इसमें भी एक और व्लॉग बना लें। तो वैसे तो हर फंक्शन में व्लॉग बनाना चाहिए क्योंकि कंटेंट मिलता रहेगा। मेरे पास कंटेंट नहीं होता ना, कंटेंट, तो इसलिए मेरे व्लॉग दो दिन बाद आ रहे हैं। इंशाल्लाह जब कंटेंट मिलना शुरू हो जाएगा डेली व्लॉगिंग इंशाल्लाह। तो अभी हम चलते हैं कॉलेज। तो अभी वैसे मैं तैयार हो जाऊँ पहले। ये तो वही सूट है वैसे अभी जो रिसेंट व्लॉग में आया था। मैं तैयार हो जाऊँ पहले, ठीक है। बूम, हम लोग रेडी हो चुके हैं। तो कैसा लग रहा है आपका भाई? ज़बरदस्त लग रहा है ना? आज तो मैक्सी लग रहा हूँ आज मैं। अरे बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो। तो चलें ठीक है, फिर अब हम चलते हैं कॉलेज की तरफ। आपको को रास्ते में यार हमेशा रास्ते में व्यूज़ दिखाता हूँ। अब तो आप लोग आगे हो गए, अब तो तकरीबन अभी भी वही व्यूज़ आएंगे, लेकिन कोशिश करूँगा कि अच्छे तरीके से आएँ। ओके, फिर मिलते हैं रास्ते में। हम लोग आए थे तो मैंने सोचा कि अपने दोस्त को पिक कर लेता हूँ। अली जान है, अली जान उसका नाम है, मेरा क्लास फेलो है। तो अंदर है, तैयार हो रहा है वो अभी। बस जैसे ही आता है हम फिर निकलते हैं कॉलेज की तरफ। ओके, वो रेडी हो गया होगा। आ जाओ यार। ये है हमारे फ्रेंड अली जान। आ जाओ आ जाओ। ठीक हो? चले फिर अब। वैसे ये भी बहुत प्यारा है ना? तो बबला बच्चा, क्या बोला तूने? बबला बच्चा। चले खुद बता रहे हो। चलें ठीक है, फिर अब आगे जाके मिलते हैं कॉलेज जाके। चलें ठीक हो गया। ये हमारे ऐसे दोस्त की बाइक है, बहुत चावल है। मिलवाता हूँ, उसामा नाम है उसका, उसामा। ठंडी के मारता है बहुत ठंड बहुत हो जाती है जब ये जिससे मारता है। ये देखें, हम इसलिए अपना इंतजाम करके आए हैं, कोट पहन के उसकी ठंडी है। जो मिलवाते हैं आपको उस खच से। रुको जरा, बस वेट, थोड़ा सा वेट। चलो दिखाते हैं आपको। Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. ये देखें, ये सीन है, बिल्कुल थोड़ी सी लकड़ियाँ, बिल्कुल थोड़ा सा बंदोबस्त किया है कॉलेज वालों ने ऐसी, बस थोड़ा सा। और ये हमारे गाइजेस खड़े हैं, भाईजान, आकिब मकबूल। गाइस हमारे गाइस खड़े हैं गाइस। ये वो लड़का है वो जिसकी वीडियो आपने देखी थी। यानी हमारा इंटरव्यू यार। और ये है वो खच। भैया आप ब्लॉगर हो? हाँ यार बिग फैन यार, ब्लॉगर हो यार। बिग फैन यार, बिग फैन सर, बिग फैन सर। एक सेल्फी सर, बहुत वीडियो देखते हैं यार यूट्यूब पे। आप तो बहुत बड़े सेलिब्रिटी हो सर। एक सेल्फी यार, एक हमें सिग्नेचर ये यार। भाईजान एक सेल्फी यार। जी जरूर। बहुत शुक्रिया यार, बहुत खुशी हुई मुझे आपसे मिलके यार, बहुत खुशी हुई यार। लेको चले, एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। ये है वो खच जिसकी हमने आपको बाइक दिखाई थी। यही है वो खच, यही खच है वो। ये समसम मोबाइल 2.0। ये देखें, वाह क्या बात। यार मेरी ना यार, हेलो अली जान यार, तुम लोगों ने इतनी पिक्चर्स बनाई है, मेरी एक भी नहीं बनवाई यार। ये ऐसा ही होता है भाई, जिसका मोबाइल होता है ना उसकी तस्वीरें नहीं बनती, इसलिए मैंने अच्छा मोबाइल नहीं छोड़ी। अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा। क्या बात है, ये नहीं लेता। ये देख, ये लेवल था यार। बात तो सही है, बात तो सही है। बात तो सही है, बात तो अपनी हो ना, अपनी तस्वीरें नहीं आती है, किसी और हो ना वो बनाता रहता है। सही बात है यार। सेक्सी आ रहा हूँ, और ये भाई अभी व्लॉग स्टार्ट कर रही है, चेक करें। रुक 2 मिनट। चल माशाल्लाह। चलो, अस्सलाम वालेकुम सिस्टर ब्लैक लोग, जैसे कि आप जानते हैं मैं हूँ नाम क्या था मेरा? हमारा एक और दोस्त आ चुका है। हमारे मेहमान आ चुके हैं तकरीबन, ये देख सकते हैं हमारे। हाँ जी सर। और ये हमारे दराज के एंड्रयू टेट, ठीक है। अच्छा भाई, मेरी बात सुनिए, एक मिनट। आपको बुरा तो नहीं लगेगा अगर मैं अपने ब्लॉग में आपकी ये गन शरीफ को
लीक कर दूं भाई हमारे एंड्रयू टेट से बहुत इंस्पायर हुए बहुत मैं कहता हूँ बहुत चस आ रही है, बहुत चस आ रही है। मैं कहता हूँ वैसे बात बताओ यार, एक सारे आप लोगों का भाई एक स्मैक्सी लग रहा है कि नहीं लग रहा? 9 रुपए की पेप्सी, हमारा का नहीं सेक्सी। Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I बहुत शोर हुआ, बहुत मजा हुआ। अभी जैसा कि आप देख सकते हैं कोटसमा में सर्कस लगी थी, उनका एक बांदर छूट गया। मैंने एक मिनट रुको मैंने बाहर सबको बताया था कि जिसकी बाइक है ना, सुनो इधर मेरी बात सुनो। मैंने सबको बताया था कि जिसकी बाइक है ना, वो जिसमें सुलंगी लिखा हुआ है, वो मनहूस है। लेकिन इसका अपना है। लेकिन सबसे ज्यादा मनहूस ये है। किसी ने इसका रिकॉर्ड मेहरबानी भाईजान। यहाँ पे सैंगलिंग नहीं होती, सैंगलिंग वहाँ पे ना जो बंदा हेलमेट पहनता है, आपको हेलमेट दिखाते हैं इधर आगे चुप करके। बिज्जू ने ये रही बैन हो जाएगा, बैन हो जाएगा। आप लोगों को दिखाइए ना, हमने साइकिलिंग में जो हेलमेट यूज होता है ना, वो ये वाला होता है। ये देखें, ये चमकता भी बहुत है। ये देखें हमारे मैंने भाईजान फोटोग्राफी हो रही है यहाँ पे। यार इनका कोई मैं कहता हूँ जवाब नहीं है। ये लोग बहुत अच्छे हैं। पंजाब हो या सिंध, मकान हो या पिंड, तेरे सर पे पूरे बाल हो या टिंड, ये अजाब है, बुखार है, बीमारी, सलाब है। क्या बात है? चस आ गई। ये भाई लेवल कर देते हैं यार हमेशा। बहुत यार। ओ नहीं 18+ है, 18+। I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. कब से वेट कर रहे हैं हम, कब से आगे नहीं चला रहे। आधा घंटे से ज्यादा हो गया, आग चला ही नहीं रहे। सही है ना? नहीं, गलत है। I'm alright. It's so cold outside. I'm alone. I'm alright. It's so cold. हेलो जी। मैं ये बस यहाँ से जाने लगा हूँ। इधर इको है इसलिए आवाज़ गूंज रही है, इसको इग्नोर करिएगा। वैसे ज़्यादा नहीं होगा डिस्टर्बेंस, तो सही होगी। अभी मैं मेहंदी का फंक्शन कज़न का वो छोड़ के आया हुआ हूँ सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए, ब्लॉग बनाने के लिए। तो यार सब्सक्राइब करो यार, क्या कर रहे हो यार? सब्सक्राइब करो, लाइक करो, वीडियोज़ को शेयर करो यार। सिर्फ आप लोगों के लिए ब्लॉग बना रहा हूँ यार मैं, तो इतनी मेहनत सिर्फ आप लोगों के लिए कर रहा हूँ। तो अभी हम चलते हैं फिर यहाँ से। अभी यहीं से फिर नेक्स्ट व्लॉग शुरू हो जाएगा। तो अभी वैसे ये जाने नहीं दे रहे, पेरेंट्स की बात करवाई है मैंने, तो वो कहते ठीक है। अभी वैसे फिर अगला व्लॉग यहीं से शुरू हो जाएगा, तो मेहंदी का। चलें ठीक है, मैं कोशिश करूँगा जितने ज़्यादा व्लॉग्स हो जाएँ उतने सही हो जाए। तो चलें ठीक हो गया, हम चलते हैं। अल्लाह हाफिज़।